Hey everyone, welcome back. So first of all, heartiest congratulations to all the gate rankers, and I'm really, really happy that I suddenly woke up today and I have been receiving a lot of messages in LinkedIn, Insta, YouTube and everywhere. And people are just sending their rank and thanking me at the same time. And I'm really, really happy to get all these things. And I think this is the best motivation and best inspiration for a content creator like me and like all the other creators out there. When the students are actually thanking those persons, this might be the best moment, not just for me, for all the content creators out there. So today I'll be telling you something differently apart from traditional videos, that what I have been saying in the last 6 months, from maybe in the last entire year, what I have been saying, the same thing happened in the Gate 22. And I also show you that what I said in some of my previous videos and what actually happened in Gate 22. Although this was the prediction, but I knew this thing will definitely happen. So that's why I said whatever the things, more than 95% of the things exactly happened in Gate 22. But before that, make sure you hit the subscribe button and also don't forget to like this video. And I'll be publishing regular videos to my channel for the upcoming Gate 23 aspirants as well. So if you are a Gate aspirant, please do subscribe to my channel. First of all, previous year questions. Recently, I got a message in LinkedIn and one student just thanked me and said, भैया आप हर वीडियो में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए एम्फसाइज करते हो कि एंड ये बोलते हो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, क्योंकि आपको अगर गेट में अच्छी रैंक लाना है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अलावा आपको और कोई चीज़ प्रैक्टिस करने की भी जरूरत नहीं है। यू कैन इजिली हैव द आइडिया कि कैसा क्वेश्चन आ सकता है, समटाइम्स सेम टाइप की चीज़ रिपीट हो सकता है, और एटलीस्ट यू गेट द टेस्ट कि रियल गेट क्वेश्चन क्या हो सकता है। तो दैट्स वाई दो स्टूडेंट्स हैव ऑल्सो बेनिफिटेड when they appeared in Gate 22, क्योंकि देखो क्वेश्चन तो सिमिलर नहीं आएंगे, that's for sure, but you get the taste of real gate questions, जो कि previous year question के अलावा जितना coaching center की material है, mock test है, जो कुछ भी है, उससे आपको ये real taste नहीं आएंगे, and students, those who have practiced all at least 15 to 20 years previous year questions got benefited in these years, so, and the messages, the replies shows the proof again. But before that, let's join hand with Unacademy and congratulate all the Gate rankers who have been a part of Unacademy in the last year. Here are the 6 different rankers in Gate 22 exams who have taken the Unacademy course. And if you are such a rankers, please fill up the form and get a chance to win a great prize from Unacademy itself. But if you are a Gate 23 or 24 aspirants, then please participate in this free Unacademy scholarship test where only mathematics and aptitude will be asked. And if you get a very good rank, you'll be getting up to 100% scholarship from Unacademy itself, because for GATE as well as ESE exam, the price hike will be coming soon. If you get the scholarship, that is perfectly okay, but if you want to take the subscription, just take as early as possible. Use my code MANISHM10 to get instant 10% discount in your Unacademy subscription, because there will be completely new batches starting from March 23 for all the 6 different branches. For computer science and chemical, Evolve batch will start soon, and for mechanical, civil, electrical and electronics, target batch will start from March 23. All the batches will be having bilingual options, that means aapke paas Hindi aur English dono ki option available hoga, and for all the batches the subjects that batch will start is also shown here. Just like for computer science, computer organization and architecture will be started by Vishwadeep sir, as well as computer networks will be started by Shweta ma'am. So all these batches will be starting from March 23. So just use my code MANISHM10 to get instant 10% discount. But if you have any questions regarding any of these things, just use the phone number and just clear any of your doubts. So hurry up before the price hike starts, and with Unacademy, let's crack it. The second thing is, I told you that this year, as the IIT KGP is going to host GATE exam, there might be something different you can see. I said just 2 things. एक कि क्वेश्चन डिफिकल्ट आ सकते हैं, हर एक क्वेश्चन का डिफिकल्टी लेवल थोड़ा इंक्रीज हो सकता है। एंड द सेकंड थिंग इज, अगर क्वेश्चन सेम डिफिकल्टी लेवल की आ जाए, जैसे इजी टू मीडियम लेवल होते हैं, तो क्वेश्चन पैटर्न शायद अलग हो सकता है। एंड दैट इज द सेम थिंग एग्जैक्टली हैपेंड इन गेट एग्जाम। आई टोल्ड यू बिकॉज ऑफ द पास डेटा ऑफ IIT KGP, क्योंकि मैं गेट को 2016 से देख रहा हूँ, एंड 2017 में मैंने अपीयर किया था, फोर्थ ईयर में 2018 में अपीयर किया था, एंड उसी टाइम पे मैंने मोर देन 20 इयर्स की गेट क्वेश्चन पूरा की पूरा प्रैक्टिस कर ली थी, तो मेरे पास एक आइडिया आ गया था कि कौन सी IIT कैसा क्वेश्चन करने वाला है।
शायद IIT KGP का तो प्रेडिक्ट मैं हमेशा इजीली कर सकता हूँ, बिकॉज आई न्यू दैट IIT KGP हैज बीन डूइंग द क्वेश्चंस फॉर समथिंग डिफरेंटली ईच ईयर, एंड दैट्स व्हाई द सेम थिंग हैपेंड. ज्यादातर MSQ क्वेश्चंस, ज्यादातर NAT क्वेश्चंस, एंड स्टूडेंट के पास एक सरप्राइज मिला था कि हम लोग तो आए थे MCQ करने के लिए, ज्यादा NAT क्वेश्चंस एंड MSQ मिला. सो दैट्स व्हाई मोर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर गेटिंग नर्वस एंड दैट्स व्हाई देयर रैंक रिड्यूसेस. द थर्ड थिंग इज आई ऑल्सो सेड दैट डोंट वरी अबाउट योर नंबर्स, जस्ट गो अबाउट योर परफॉर्मेंस. मेरे को 60 मार्क्स लाना पड़ेगा उतना रैंक कैरी करने के लिए, मेरे को 65 लाना पड़ेगा, 70 लाना पड़ेगा. मैंने हमेशा कहा कि दिस इज नॉट द केस, हर साल ये नहीं होता है. लोग 2021 की डेटा देख रहे हैं कि 60 मार्क्स जिनका पास आ रहे हैं उनका रैंक क्या है. तो इस साल भी लोगों ने ऐसे ही सोचा था, बट ऐसा हर साल नहीं होता है. अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट है तो कम मार्क्स से भी आपकी रैंक बहुत अच्छी आ सकते हैं. रिसेंटली देख रहा था एक पर्सन का मार्क्स आया 47 या समथिंग, उनका रैंक आया अराउंड 950 इन कंप्यूटर साइंस. तो अगर आप ये सेम डेटा 2021 की देखोगे तो उनका रैंक शायद 2000 से भी ऊपर चले जा सकता है. तो दैट इज़ द डिफरेंस कि क्वेश्चन अगर डिफिकल्ट है तो यू कैन गेट इजिली अ गुड रैंक बाई सॉल्विंग मिनिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन. सो दैट्स वाई यू हैव टू रिमाइंड दैट इन एवरी ईयर मार्क्स मे नॉट बी सेम, बट हाउ यू परफॉर्म ईच ईयर अकॉर्डिंगली दैट विल मैटर द मोस्ट. क्योंकि इस साल 60 मार्क्स से किसी स्टूडेंट का रैंक 120-130 के बीच में आ गया, 65 में तो उनका डबल डिजिट रैंक आ गया, 55 में उनका रैंक अराउंड 350-400 के बीच में रैंक आ गया. मेरा ऑलरेडी एक वीडियो पे मैंने बताया कि कैसे आपको 55 मार्क्स लाना है, बिकॉज आई न्यू दैट 55 मार्क्स विल क्रिएट अ लॉट ऑफ डिफरेंस इन दिस ईयर. आप अगर 55 से 60 मार्क्स करोगे तो आपको इजीली 200-350 रैंक डेफिनेटली आने वाला है. मैंने उसी वीडियो पे कहा था, जो लोग उनको देखा था, जो लोग उसको फॉलो किया था, दे आर गेटिंग द रिवॉर्ड. मैंने ऑल्सो शो किया कैसे 5 से 6 सब्जेक्ट यूज करके आप इजिली कंप्यूटर साइंस में 55 से ज्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हो, एंड द सेम थिंग हैपेंड अगेन. द फोर्थ थिंग आई मेंशन, एंड दिस इज वन ऑफ द इजिएस्ट वे टू गेट मोर नंबर ऑफ मार्क्स इन गेट एग्जाम, दैट इज़ कि आपको एप्टीट्यूड एंड मैथमेटिक्स से जितना ज़्यादा हो पाए मार्क्स कैरी करना है, एंड दैट इज़ द सेम थिंग हैपेंड अगेन. मेरा दो वीडियो है, मैंने देखा था कि कैसे आपको 15 आउट ऑफ 15 लाना है एंड 28 आउट ऑफ 28 लाना है. तो उसी दोनों वीडियो पे मैंने हर बार आपको बोली थी कि एप्टीट्यूड एंड मैथमेटिक्स को स्किप मत करना, इग्नोर मत करना. एंड आई हैव बीन रिसीविंग लॉट ऑफ मैसेजेस जहाँ पे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि उनका एप्टीट्यूड एंड मैथमेटिक्स से सबसे ज़्यादा मार्क्स आए थे, एंड दैट्स वाई दे आर गेटिंग मोर मार्क्स, दे आर गेटिंग 60+ मार्क्स. क्योंकि अगर एक स्टूडेंट 60 मार्क्स स्कोर कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द मार्क्स कैन बी स्कोर्ड विद इन जस्ट 2 सब्जेक्ट्स. एप्टीट्यूड एंड मैथमेटिक्स से आप ऑलमोस्ट 50% मार्क्स स्कोर कर सकते हो, एंड बाकी 50% के लिए आपको सारे कोर सब्जेक्ट तो है, कंप्यूटर साइंस की जितना सब्जेक्ट है आप उससे जस्ट आपको 30 मार्क्स स्कोर करना है. चलो मान के चल रहे हो आप 25 स्कोर कर रहे हो, तो भी अगर आप 35 स्कोर करोगे तो आपकी मार्क्स 60 तक जा सकते हैं. एंड हर साल यही होता है, जो टॉपर लोग होता है हमेशा एप्टीट्यूड एंड मैथमेटिक्स से जितना ज़्यादा हो पाए मार्क्स को कैरी करते हैं. इससे अगर आपकी 25 मार्क्स आ जाए तो आपकी गेम आपके हाथ में आ गया, एंड यू डोंट नीड टू वरी अ लॉट अबाउट कि आपके पास 8 सब्जेक्ट है, 10 सब्जेक्ट है, डजंट मैटर. आपके पास सिर्फ और सिर्फ 35-40 मार्क्स चाहिए to get a double digit rank. So that is what I said in all of my previous videos. The fifth thing I said, कि आप mock test में कितना marks score कर रहे हो doesn't matter at all. आपकी mock test marks आपकी gate rank के साथ कोई relation नहीं होता है. And बहुत लोग ऐसे सोचते थे कि यार मेरा mock test में नहीं marks आ रहे तो that means मेरा gate अच्छा नहीं होगा. मैंने बहुत सारे ऐसे message receive किया था, and ये हर साल होता है, जिनका मॉक टेस्ट में उतना अच्छा preparation नहीं था, उतना अच्छा performance भी नहीं हो रहा था, 30-40 marks आ रहे थे, गेट में उनका मार्क्स आ रहे हैं 65+, जिनका मॉक टेस्ट में 30 मार्क्स आ रहे थे. सो दैट इज ऑल्सो आई सेड कि मॉक टेस्ट के मार्क्स से आपको कोई लेना देना नहीं है. मॉक टेस्ट में सिर्फ और सिर्फ आपको देखना है कि कहाँ पे आप गलती कर रहे हो, एंड यू हैव टू रेक्टिफाई दैट मिस्टेक्स यूजिंग द मॉक टेस्ट. आप जितना मॉक टेस्ट दोगे आपकी उतना गलती आप समझ पाओगे, एंड यू कैन रेक्टिफाई ऑल ऑफ दैट. सो बस दीज आर ऑल द थिंग्स आई सेड, एंड दीज आर ऑल द थिंग्स दैट एग्जैक्टली हैपेंड इन दिस ईयर. एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी दैट ऑल द स्टूडेंट्स हु जस्ट फॉलोड माई स्टेप्स. क्योंकि देखो मैं तो कोई टीचिंग नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई कोचिंग नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं मेरा वीडियो से जितना हो पाए इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, जितना हो पाए मोटिवेट करता हूँ, इंस्पायर करता हूँ. तो अगर किसी स्टूडेंट का 1% भी बेनिफिट होता है, आई विल बी द फर्स्ट पर्सन विल बी वेरी वेरी हैप्पी.